So Prem Chopra to please come up on stage. Now I request Payal ma'am to join us on stage, please. I request you, sir, to please come up on stage. I already made announcement. Please, sir, join us on stage. Zorda taaliyan ho jaye everyone, yes, sir. I request Rakhi ma'am to come up on stage, please. Rakhi ma'am. Well, with round of applauses, once again, I won't be sparing you for next few minutes. I request you, everyone. Let's shout them up, everyone. By the meanwhile, I would like to call upon the producer of this movie, Mr. Ramesh Nair, on stage. I request the director, sir, Mr. Premanshu Singh, to come up on stage, please. And without the next name, we cannot even release the audio. I request from Yashi Music, Mr. Sinha, to come up on stage, please. So now we are ready for the audio release. And by the meanwhile, I request ma'am to come up on stage along with Nidhi, please. Please, ma'am. Are baith ja bhai, baith ja, hat ja na, hat ja bhai. 10 मिनट के लिए बैठ जाए, 10 मिनट के लिए. And now I request everyone with round of applauses. Here we have another brilliant actor of our Bollywood industry. The name who needs no introduction at all. Raza Murad ji ke liye zordar taaliyan ho jaye. Aur main sir se request karungi to please come up on stage. And our music director of the film, Mr. Bhungru, I request you to please join us on stage. I request Mr. Bhungru to come up on stage, please. And the choreographer of the movie, I request you to please be on dais. We have been watching all those exciting dance moves. I request you to be on stage, please. Zordar taaliyon ke saath abhinandan karte hue. I believe now we are all set to release the audio, and for that I request with the countdown we are going to the mobile release the audio. Hey, baith jaye, baith jana ya nikal jaye, jaldi nikal jaye, nikal jana, nikal jana, nikal jana. Also our chief guest. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Everyone put your hands together. So now we release the audio of this film officially. Many, many congratulations to the entire team and the star cast. I request once again with round of applauses, everyone. So that taaliyan ho jaye. I think kitna regional cinema important hota ja raha hai. I think bahut hi important hota ja raha hai, shayad utna hi important jitni Hindi film hai. Telugu, Tamil, Bhojpuri, Punjabi, Gujarati, Marathi filmein bahut hi achhi filmein ban rahi hai aur quality ki filmein ban rahi hai. Aap dekhoge to shayad bahut sari Hindi filmein ab agar prerna leti hai aur agar
यू नो सब्जेक्ट्स लेते हैं तो रीजनल सिनेमा से ही. तो आई थिंक क्योंकि रीजनल सिनेमा इतना ग्रो कर रहा है, इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी पे अटेंशन टू ऑल दिस दिस सिनेमा. Would you be preferring to do a film action? Yes, but you know the thing is, I'm at a stage where it's been 3.5 years and there's very little interest to do films. I am listening to scripts now, but let's see, I don't know how what's going on in my mind at all. But I don't differentiate, I don't see any difference between regional and Hindi. It's as prestigious, as good to do. But also depends on the kind of time you have and what you are doing. So. And are you taking a break because of your son? Actually, you're trying to. No, not at all. I think Ahaan will be launched. He's being launched by the best that there is in the business, Sajid Bhai. So he's very, very secure. I think you know, I came into a stage where Dad wasn't feeling too good. Also, so I think the best 3.5-4 years that I spent of my life was with him, giving him all the attention that he deserved. Let's see, there's a lot other that is happening in my life, but hopefully soon I should get back and get back to work. Your best wishes to them for the film. No, right now, you know, I am making content, but I'm making different kind of content. It's not cinema. There is a lot of other stuff that we're doing. Happy doing that. The day I do get back into cinema, it'll be definitely begin with Hindi. I'm not averse to any kind of regional language. I've always respected regional language a hell of a lot. If Sunil Shetty became Sunil Shetty, it was probably the films that he did from the south, Malayalam, Telugu, Tamil, whether it was Hera Feri, whether it was Ant, whether it was Bhai, whether it was Krishna. There were a lot of Gopi Kishan, there were a lot of South remakes. So I respect regional cinema a hell of a lot, because somewhere down the line I understand, they understand mass and they understand emotions just beautifully. So full respect, and I'm here today because Rameshji and Raghav both are very, very close to me. Rameshji is a very close friend of mine, a very wonderful human being, and for me what has always mattered is how good the individual is and my relations with people. And I've made sure that I've always kept that. So I'm here to wish the son, Raghav, the very best, and Rameshji as a producer for his work. मैं तो हूँ तो जान से मार देता हूँ उनको. मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ कि घटिया जो काम किया हुआ, आई थिंक देश, सारा देश खड़ा हो गया, जो बहुत ही बड़ी बात है. बहुत सारे लोग बोल रहे तो बोलने में कभी कभी बोलते हुए ऐसे लगता है कि हम भी पब्लिसिटी के लिए कुछ कर रहे हैं, लेकिन खून खौलता है जब ऐसी बातें सुनते. मैं और आतिया अगर काम करते आ रहे हैं बच्चों के लिए, तो आज से नहीं करते आ रहे, पिछले 27 साल से मैं जुड़ा हूँ सेव द चिल्ड्रन इंडिया से, जो बच्चों के लिए काम करते हैं, और सिर्फ बच्चों के लिए काम करते हैं, बच्चों की पढ़ाई के लिए करते हैं. उन बच्चियों को जो फंसी हुई है गलत जगहों में, उन्हें वहाँ से निकाल कर उन्हें एक अच्छी ज़िंदगी देने के लिए काम करते हैं. तो जैसे कि मैंने कहा कि खून खौलता है. एंड नहीं, आई मीन शर्मनाक बात है. आई थिंक एज इंडियंस हमको शर्म आनी चाहिए कि हम ऐसे यू नो ऐसी चीज़ों को बार बार नज़रअंदाज करते और पास होने देते हैं. लेकिन आई थिंक इस बार देश एक हुआ है और उन्हें सज़ा मिल रही है, और सज़ा छोटी मोटी नहीं होनी चाहिए. सज़ा ऐसी सज़ा होनी चाहिए कि दोबारा किसी को ऐसे सोचने से पहले भी डर लगना चाहिए. आई थिंक अच्छी बात कही आपने. तो आई थिंक सिस्टम बदलना बहुत ज़रूरी है, और हम सबको एक साथ होके खड़ा रहना बहुत ज़रूरी है. इधर इधर कर.
कैमरा चाहेंगे, कितनी अच्छी होने वाली है पिक्चर आपके? बड़ी मेहनत से बनाई है, बहुत अच्छी नीयत से बनाई है। लड़का कमाल का है, बहुत ज़बरदस्त एक्टर है, आपको लगेगा ही नहीं कि इसकी पहली फिल्म है। और इस फिल्म को संवारने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, और मुझे उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा यकीन है कि ये दर्शकों के दिलो दिमाग पर और बॉक्स ऑफिस के रजिस्टर पर दोनों जगह जो है ये धावा बोलने वाली है। देखिए, रोल हथियाना तो मेरे इख्तियार में नहीं है, रोल को ईमानदारी से करना, मेहनत से करना, ये मेरे इख्तियार में है। तो जो भी रोल मेरे पास आएगा मैं उसके साथ पूरी ईमानदारी बरतूंगा, और मेरी ईमानदारी का सबूत यह है कि राज कपूर साहब ने मुझे अपनी 3 फिल्मों में लिया, संजय लीला बंसाली ने मुझे अपनी 3 फिल्मों में लिया, ये वो अपने वक्त के सबसे बड़े शोमैन, ये आज का सबसे बड़ा डायरेक्टर। अगर दोनों ने 3-3 बार लिया है तो मेरी मेहनत देखी होगी, मेरा डेडिकेशन देखा होगा, मेरी ईमानदारी देखी होगी। मैं जो भी करता हूँ ईमानदारी से करता हूँ, वो छोटी फिल्म हो, वो भोजपुरी फिल्म हो, वो मलयालम फिल्म हो, अपनी तरफ से मैं कोई कसर उठा के नहीं छोड़ता। देखिए, कोर्ट फास्ट ट्रैक में ले रही है, और जुर्म साबित होने पर कोर्ट को सबूत और गवाह चाहिए होते हैं। अगर जुर्म साबित होता है तो फांसी से कम तो सजा नहीं होनी चाहिए जुर्म साबित होने पे, क्योंकि जिस तरीके से उस बच्ची को टॉर्चर किया गया, जिस तरीके से उसको ड्रग किया गया, जिस तरीके से उसको बार बार रेप किया गया, दूसरे शहरों से बुलाया गया लोगों को रेप करने के लिए, मतलब इन लोगों ने जिन्होंने भी किया है उन्होंने तमाम दरिंदगी की हरकतें पार कर दी हैं। ये जानवर, बदतरीन जानवर भी, भेड़िए भी ऐसा सलूक नहीं करते किसी के साथ जो इन्होंने किया है, जिसने भी किया है। तो सबूतों के आधार पे अगर सबूत मिलते हैं, अगर ये जो भी है जो दोषी करार देता है, तो फांसी से कम का वो मुस्तहिक नहीं है। उन्होंने रहम नहीं दिखाया इस बच्ची पे, और मुझे पूरा यकीन है कि अदालत भी, जिन्होंने इतनी बेरहमी से उस बच्ची के साथ शुरू किया है, अदालत भी उनके साथ रहम नहीं करेगी। देखिए, ये तो सरकार ने भी एश्योरेंस दिलाया है कि इसे फास्ट ट्रैक में लिया जा रहा है, और फास्ट ट्रैक का मतलब यह है कि सिर्फ इसी केस को अदालत देखेगी और जल्द से जल्द इस नतीजे पर पहुंचेगी। तो ऐसा भयानक जुर्म तो कोई ख्वाब में, सपने में भी नहीं सोच सकता कि इंसान, ऊपर वाले ने जिसे इंसान बनाया है, इंसान इस हद तक गिर सकता है, जानवरों से बदतर हो सकता है, ये तो कोई सोच भी नहीं सकता। देखिए, हम डेमोक्रेसी में यकीन रखते हैं। मैं तो ये कहता हूं कि आप पहले जुर्म साबित कीजिए, और जुर्म साबित होने पे सिवाय फांसी के फंदे के और कोई सजा नहीं है, कोई सजा नहीं। और भाई, हाँ, पूरी पिक्चर भी देखी नहीं है, लेकिन हमको कॉन्फिडेंस है। ट्रेलर बहुत अच्छा लगा, जो राघव का लॉन्च है, राघव नैयर का, तो ऐसे फर्स्ट फिल्म बहुत अच्छा लग रहा है, ट्रेलर देख के लग रहा है, एंटरटेनिंग फिल्म लग रही है, और कमर्शियल फिल्म लग रही है,
तो हमारी बेस्ट विशेष इसकी पहली फिल्म है, इसके लिए हम लोग बहुत बहुत मुबारकबाद और शुभकामनाएं हमारी। आपको कोई ऐसा प्लान है कुछ प्रोड्यूस करना? नहीं, फिलहाल तो अभी तो नहीं है प्लान, लेकिन देखेंगे फ्यूचर में अगर ऐसा हुआ तो डेफिनेटली आगे देखेंगे। काफ़ी बढ़ते जा रहा नहीं तो रीजनल काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं? नहीं, वो तो रीजनल नहीं, हम लोग इसलिए तो आए हैं देखे कैसे चल रहा है रीजनल सिनेमा, भोजपुरी सिनेमा, ताकि हर एक सिनेमा चलता ही है। तो आजकल हमको लगता है कि हर एक जगह पे सब लैंग्वेज पिक्चर अच्छी चल रही है। तो आज जो हम लोग ने ट्रेलर देखा तो हमको बहुत अच्छा लगा, एंड डेफिनेटली ऐसा लग रहा है कि पिक्चर 100% चलेगी। वो अभी हम लोग यहाँ अभी नहीं बताए, हम लोग आए हैं यहाँ अल्फा मंजिल के अल्फा में नहीं, अभी वो सब बाद में जब उसकी शुरू होगी तब वो बात है। हाँ देखो, वो भी क्या है कि जो हो गया हादसा हो गया, सबको दुख है इस बात का। हम लोग यहाँ पे स्टैंडिंग जो है ये अफसोस है, बहुत अफसोस। यहाँ के सबके एक मिनट का साइलेंस रख के उसकी जो ऑनर के लिए, उसकी शांति के लिए सबने ऑनर किया, बहुत जगह बहुत बुरी बात है, इससे ज़्यादा कुछ कहेंगे नहीं। ना हम लोग है ना एक मिनट, हाँ ये ना नहीं चलो बाद में बात में पूछ लें। हम फालतू में नहीं आए, अरे हम भी फालतू में नहीं आए, पहले हमारे फोटो लेने। ओके, देखिए जैसे मैंने आप सबसे पहले भी कहा ट्रेलर लॉन्च के टाइम पे, संग्राम जी और रमेश जी काफ़ी अच्छे दोस्त हैं, एंड जब रमेश जी ने हमें ये हिंदी गाना सुनाया, सो आई रियली लाइक द सॉन्ग, एंड क्योंकि ये गाना हिंदी में था, मुझे एक नई लैंग्वेज सीखनी नहीं पड़ी। सो और एज एन एक्ट्रेस डांसिंग हमें अच्छा लगता है, तो हमने ये प्रोजेक्ट के साथ जुड़ना सही समझा। प्रियंका के साथ मैं मिस इंडिया में थी और प्रियंका के साथ हमारी मिस इंडिया की जर्नी चालू हुई थी। मैं बहुत खुश हूँ कि उन्होंने अपने आप को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे बॉलीवुड के साथ साथ हॉलीवुड में भी अपना एक मुकाम पाया है, साथ साथ में वो रीजनल सिनेमा को सपोर्ट कर रही हैं, वो और उनकी मम्मी। सो इट्स रियली नाइस, क्योंकि हमारे देश में हिंदी फिल्मों के अलावा बहुत सारे अलग अलग क्षेत्र के लोग रहते हैं, साउथ इंडियन फिल्में बनती हैं, पंजाबी फिल्में बनती हैं, गुजराती फिल्में बनती हैं और मराठी फिल्में बनती हैं, और हाँ भोजपुरी फिल्में बनती हैं जिसके ट्रेलर लॉन्च पे आप लोग सब आए। तो हम एज अ हिंदुस्तानी जब अलग अलग क्षेत्रों के फिल्मों को सपोर्ट करेंगे तो आई थिंक कहानी में जितना दम है वो बाहर आएगी, एंड दैट इज़ समथिंग दैट आई रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू। मैं ऑब्वियसली साउथ फिल्म में ज़्यादा काम करना चाहूँगी, मैंने ज़्यादा काम नहीं किया साउथ फिल्मों में, मैंने टेलीविज़न किया है हिंदी में और हिंदी फिल्में करी है, और अभी ये गाना भोजपुरी में किया वो भी हिंदी था। सो आई वुड लव टू एक्सपेरिमेंट, बिकॉज आई थिंक एज एन एक्ट्रेस मैं एक्सपेरिमेंट करना चाहती हूँ, मैं नहीं चाहती कि मैं एक सिनेमा तक ही लिमिटेड रहूँ। जी हाँ, मैं बिल्कुल मानती हूँ, मैं आपसे सहमत हूँ कि इंडिया आज की तारीख में अगर इंटरनेशनली फेमस हो रहा है तो गलत रीजंस की वजह से हो रहा है। हमारे यहाँ कुछ वर्ष पहले निर्भया का रेप हुआ था, उसके बाद अभी इस आसिफा के रेप और मर्डर के बारे में हमने सुना है, और बहुत सारे केसेस रेप के और सेक्सुअल असॉल्ट के हमको सुनने में आते हैं भारत में, जो बहुत शर्मनायक है। और आई थिंक इसकी वजह हम रिलीजन पे नहीं डाल सकते, इसकी वजह हम पॉलिटिक्स पे नहीं डाल सकते, और हम एज सेलिब्रिटी और एज मीडिया जैसे आप लोग हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इसे रिलीजन पे नहीं डालें, क्योंकि यहाँ पे मुद्दा है कि हमारे भारतीय पुरुष फीमेल को
इस नज़रिए से क्यों देखते हैं? आर दे एक्चुअली सो सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड कि उनको छोटे बच्चों का रेप करना है, गैंग रेप करना है और मर्डर करना है? और अगर यही उनकी सोच है तो ये सोच क्यों है उनकी? उनके घर में उनके माँ बाप ने उनको ऐसे कैसे बड़ा किया कि वो फीमेल की रिस्पेक्ट नहीं कर सकते? तो हमारे लिए, मीडिया के लिए सोचना ये ज़रूरी है कि हमारे इंडियन मेल्स की थॉट प्रोसेस ऐसी क्यों है, एंड नॉट कि ये लड़की हिंदू है या मुस्लिम है या दलित है, ये सोच गलत है। इसके अलावा यस, रेप शुड हैव अ वेरी सीरियस पनिशमेंट, अ वेरी पनिशमेंट बाय डेथ इन इंडिया, बिकॉज ये चीज़ को बहुत लाइटली लिया जाता है। बट ऑब्वियसली हमें प्रॉपर लॉज रखने पड़ेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि ऐसे लॉज बन जाए जहाँ से इनोसेंट आदमी लोग फंस जाए। बट यस, वी हैव टू डू समथिंग कि हमारे देश में फीमेल रेप स्टॉप हो। Thank you so much.